Namaste everyone, this is Dr. Himani Mittal from AM Vision Eye and Child Care, Lakshmi Nagar, Delhi. Here we are answering a few of your common questions. मेरी OPD में बहुत बारी पेरेंट्स आते हैं, स्पेशली विद द न्यूबॉर्न, जो बोलते हैं कि मैम हमारा बेबी बहुत बारी हिचकी लेता है, हिकअप्स करता है, जितनी बारी हम फीड कराते हैं तो बर्पिंग में वो दूध बाहर निकाल देता है, या फिर जैसे ही हवा चलती है, हल्का सा AC की हवा लगती है तो बेबी स्नीज करने लगता है, तो मैम इसको कुछ इन्फेक्शन तो नहीं है, कुछ नहीं है. ऑल दीज बिहेवियर्स आर वेरी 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 नॉर्मल फॉर अ न्यूबॉर्न. ठीक है, क्या होता है, अभी बेबीज़ की टमी बहुत छोटी है, उनका डाइजेस्टिव सिस्टम एकदम इमेच्योर है, दे आर डेवलपिंग, तो बर्प कराते हुए थोड़ा बहुत स्पिट आउट बिल्कुल नॉर्मल होता है. उसी वजह से उनको हिकअप्स भी होते हैं, उससे कोई डरने की बात नहीं है. वो अपने आप, जैसे आपके और मेरे चले जाते हैं, वैसे बेबी के हिकअप्स भी चले जाते हैं. अगर हवा लगने से या कुछ होने से बेबी स्नीज करता है, दिन में 4 से 5 बार भी स्नीज करता है, इसका मतलब ये नहीं है कि उसको कोल्ड है या कोई इन्फेक्शन हो गई है. दे आर जस्ट ट्राइंग टू क्लियर आउट दैट टाइनी नोसेस, है ना. लेकिन आपको कभी भी ऐसा लगे कि जो वॉमिटिंग हो रही है, विच इज़ डिफरेंट फ्रॉम स्पिटअप्स, या बेबी को ब्रीथ करने में कोई प्रॉब्लम हो रही है, लंबी लंबी सांसें ले रहा है, दैट इज़ अ डिफरेंट थिंग, एंड उसके लिए आपको अपने पीडियाट्रिशियन को जल्द से जल्द कंसल्ट करना चाहिए. थैंक यू सो मच.